2 साल पहले जब मुंबई आया तो शहर के हिसाब से मुझे जेब ज़रा ढीली लगने लगी, क्योंकि जहाँ से मैं आया था वहाँ जितने पैसे आज मेरे पास थे उतने में तो महीने भर दोस्तों के साथ घूम सकता था। पर हाँ, और मुंबई में घूम फिर कर एक घर होना वो भी बड़ी मुश्किल बात थी। पर इस शहर में घर भी मिला, और वो भी जिसका जिक्र हर वक्त मेरी कहानियों या कविताओं में होता है। और बाकी हम साथ रहने लगे, और फिर हम आपस में घुल मिल भी गए और हमारे बीच इश्क भी हुआ। पर हमारे ढीली जेब की वजह से हम मुंबई की टैक्सी में नहीं, लोकल ट्रेन में चला करते थे। ढीली जेब के कारण कैफे के गेट की ओर कम और नुक्करों की चाय की दुकानों पे ज़्यादा रुका करते थे। और कभी जो साथ राह चलते बारिश हो जाए तो यूं इतने चटपटे ढंग से भाग कर किसी नुक्कड़ के दुकान पर रुक जाना, और एक पल के लिए उसे अपनी गीली जुल्फों को यूं तकना जैसे कहीं जटाओं से गंगा की पाकीज़गी छलकते देख ली। और तब जागना जब उसने अपने बालों को मेरी तरफ झटक कर मुझे जगाया। उसे समंदर किनारे बैठना पसंद था, और मुझे उस समंदर की लहरों में उसके लहराते बालों के किनारे उसे तकना। और यूं ही हम बैठे बैठे जाने कितनी बातें एक दूसरे को यूं बताते, जैसे बस ये बातें हमने हम दोनों के लिए कही। और वापस लौटते वक्त उसका गोलगप्पे खाने के लिए गोलगप्पे सा मुंह बनाना, और मेरी हाँ सुनकर छट से खुश हो जाना। और खाने के बाद उसका मेरे हिस्से की सूखी पूरी खा लेना। और जब मैं गुस्सा हो जाता तो फिर उसका बगल की कुल्फी खिलाकर मुझे मना लेना। वैसे इतना आसान नहीं था ढीली जेब के साथ इश्क निभाना, पर एक दूसरे के साथ इतना मुश्किल भी नहीं था। कभी जो हमारे बीच थोड़ी उलझन हो जाए तो मेरा घर छोड़कर निकल जाए, और जब मैं घर आऊँ वापस तो उसका मेरे लिए भूखे पेट इंतज़ार करना। फिर जब आधी रात को आलस के मारे हम दोनों भूखे पेट ही बिस्तर पर जाते हों, मेरा उसकी नज़रों से जुल्फ़ें हटाकर पीछे करना, पर उसका मेरे हाथ थाम कर अपने लबों पर लगाना। इन्हीं छोटी हरकतों से हम एक दूसरे को समझ लिया करते थे, हर हालात में एक दूसरे का साथ दिया करते। हमने हर पल खुशियों को छोटी चीज़ों में पाया। आसान नहीं है ढीली जेब के साथ इश्क निभाना, पर एक दूसरे के साथ ज़्यादा मुश्किल नहीं था ये जानकर अब तक निभाया।